जब सीज़न चेंज होता है तो फीवर होना नॉर्मल है, लेकिन कोविड की वजह से इसको थोड़ा रिस्क में लिया जाता है। तो जैसे कि अभी मुझे फीवर है, तो मैं अभी 2 दिन हुआ तो मैंने कोविड टेस्ट नहीं करवाया अभी तक। मैं 2 दिन और देख रही हूँ, तो इसके लिए मैं इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा बना रही हूँ। साथ में मैं मेडिसिन भी ले रही हूँ। अगर ठीक नहीं हुआ तो मैं डॉक्टर से एडवाइस लूँगी। तो मैंने यहाँ पे इम्यूनिटी बूस्टर के लिए तेज पत्ते लिया, जीरा लिया, कच्ची हल्दी लिया, तुलसी लिया, लौंग लिया, अदरक के टुकड़े लिया, अजवाइन लिया, काली मिर्च लिया, इलायची लिया। लास्ट में मैं दूंगी हनी मैं बिल्कुल लास्ट में दूंगी। तो मैंने यहाँ पे लिया एक पतीले, गैस का फ्लेम मैंने ऑन किया। मैं ये काढ़ा 2 लोगों के लिए बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे दूंगी 3 कप पानी। 3 कप पानी इसलिए मैंने लिया क्योंकि मुझे 2 कप बनाना है। इसको अच्छे से पकाना है। 3 कप को 2 कप बनाना है। अब मैं जितने भी स्पाइसेस को दरदरा कूट लूँगी, सारे मसाले को मैं कूट लूँगी। तेजपत्ता को दे दिया, अब मैंने जो कूटा हुआ मसाले दे रही हूँ। मैंने सारे मसाले दे दिया, तो अब मैं इसको अच्छे से 8 से 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में पकाऊंगी, तब जाके ये काम करेगा। इसको मैंने 3 दिन पिया है। 3 दिन बाद मैं आज वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि तब मेरा सिचुएशन ठीक नहीं था, बोल नहीं पाती थी। अभी मैं बहुत बेटर हूँ। तो यहाँ पे मैंने लास्ट में लिया हनी, 1 टेबल स्पून हनी लिया। मैं उस काढ़े को दूंगी। अच्छे रिजल्ट के लिए आपको दिन में 3 बार पीना होगा, ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद और डिनर के बाद। इसको कंटिन्यू करिएगा और स्वस्थ रहिएगा।